بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن بالله واليوم الآخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اما بعد السلام علیکم دوستو ایک بار پھر ہم آپ کی سیوا میں حاضر ہوئے ہیں اپنے پروگرام کو لے کر پروگرام میں آپ کا سواگت ہے پچھلے پروگرام میں ہم نے آپ کے سامنے عقیقے کے مسائل بیان کیے تھے اور اس کے بعد طلاق کے سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے بیان کی تھیں اب یہاں پر جو ہے میں طلاق کے سلسلے میں جو مسائل شریعت میں وارد ہوئے ان میں سے چند مسائل آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں سب سے پہلے تو طلاق کا اختیار کس کو ہے طلاق کا اختیار مرد کو ہے یا عورت کو ہے یہ آپ کے سامنے بیان کرنا ہے طلاق کا اختیار جو ہے وہ مرد کے ہاتھ میں ہے یعنی مرد طلاق دے سکتا ہے عورت کو یہ ادھیکار نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کو طلاق دے دے بلکہ طلاق کا ادھیکار جو ہے وہ مرد کے ہاتھ میں ہے لیکن مرد اس اختیار کو کسی اور کو سونپ سکتا ہے یعنی کیا یعنی یہ اختیار یہ ادھیکار جو مرد کے ہاتھ میں ہے اگر وہ چاہے تو اپنی طرف سے کسی کو وکیل بنا سکتا ہے کہ یا خود اپنی بیوی کو وکیل بنا سکتا ہے مثال کے طور پر کسی انسان نے شادی کی اور شادی کے بعد جو ہے وہ کسی شخص کو وکیل بناتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر میں اپنی بیوی کے اخراجات کو پورا نہ کر سکا تو میں آپ کو وکیل بنا رہا ہوں کہ آپ جو ہے میری بیوی کو میری طرف سے طلاق دے دینا ایک اسی طریقے سے جو ہے وہ مثال کے طور پر اگر میں جو مسافرت پر جا رہا ہوں اگر ایک سال کے اندر واپس نہ آیا ایک سال سے زیادہ میری مسافرت ہو گئی سفر جو ہے میری یاترا جو ہے وہ ایک سال سے زیادہ لمبی ہو گئی تو مجھے میری بیوی کو طلاق دے دینا یا بیوی کو اختیار دے سکتا ہے مثال کے طور پر بیوی سے کہے کہ اگر میں تمہارا خرچ نہ چلا پایا یا اگر میں تمہاری امیدوں پر پورا نہ اتر پایا تو تم مجھے طلاق دے دینا یا مثال کے طور پر اگر میں ایک سال کے اندر واپس نہ آ سکا جس یاترا پر جا رہا ہوں اس سے تو تم اپنے آپ کو میری طرف سے طلاق دے دینا یہ جو ہے مرد کا ادھیکار ہے اور مرد جو ہے وہ اپنا یہ ادھیکار کسی دوسرے کو سونپ سکتا ہے یعنی کسی کو اپنا وکیل بنا سکتا ہے کہ میری طرف سے یہ کام کر دینا اب یہاں جو ہے وہ شرائط ہیں طلاق کے جو ہمیں آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں جن میں سب سے پہلی شرط جو ہے وہ مرد کے متعلق ہیں چند شرطیں جو انسان طلاق دے رہا ہے اس کے بارے میں سب سے پہلے تو یہ کہ وہ انسان جو ہے عاقل ہو یعنی عقل رکھتا ہو ہوشیار ہو بیوقوف نہ ہو اب چاہے وہ دائمی پاگل یعنی ہمیشہ پاگل ہونے والا یا کبھی کبھی مثال کے طور پر ایک انسان جو ہے وہ اچھا خاصا تھا اس نے شادی کی اس کے بعد پاگل ہو گیا ابھی اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا کیوں اس کے پاس عقل نہیں ہے اسے معلوم نہیں کرنا کیا ہے
या एक इंसान पागल ही था, उसकी जो है वो किसी लड़की से शादी हो गई, वो भी तलाक नहीं दे सकता, बल्कि उसके तमाम कामों की जिम्मेदारी जो है वो उसके सरपरस्त के ऊपर है। दूसरी शर्त यह है कि एहतियात वाजिब की बिना पर जो तलाक दे रहा है वो बालिग होना चाहिए। अगर नाबालिग तलाक दे तो उसकी तलाक सही नहीं है, यानी उसकी बीवी जो है उसकी बीवी ही रहेगी, ऐसा नहीं होगा कि तलाक हो गई और जुदा हो जाएगी, नहीं ऐसा नहीं है अगर बालिग नहीं है। अब यहाँ पर जो है मुमकिन है किसी के जहन में सवाल आए कि जनाब यहाँ तो 30 और 35 साल की उम्रों में शादी होती है और 20-25 साल से पहले का तो कोई तसव्वुर ही नहीं है, और आप जो है वो बालिग होने से पहले जो है तलाक की बात कर रहे हैं, जबकि बालिग जो है वो 15 साल की उम्र में लड़के हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं ये बात अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि अरब में ये रिवाज था कि वो जो है कम उम्र में शादी कर दिया करते थे। ये अलग बात है कि आमतौर पर जो है वो रुख्सती जिसे अपने यहाँ कहते हैं वो बड़े होने के बाद ही होती थी, बालिग होने के बाद ही, लेकिन इस तरीके की शादियाँ भी वहाँ होती थी, यानी बचपन में शादी हो जाती थी, उसके बाद जो है वो जवान जब होते थे तो रुख्सती की जाती थी। लिहाजा अगर किसी की जो है मिसाल के तौर पे इस ज़माने में भी, उस ज़माने में तो होता ही था, अगर इस ज़माने में भी हो जाए किसी के माँ बाप जो है वो किसी लड़के की शादी किसी लड़की से बचपन में कर देते हैं, जैसे कि जो है वो पहले आमतौर पर ये होता था कि एक के यहाँ लड़का पैदा हुआ दूसरे के यहाँ लड़की पैदा हो गई तो रिश्ता कर दिया गया कि जो है हम तो तुम्हारी लड़की को ले लेंगे या हम तो अपनी लड़की को यहाँ दे देंगे, जो रिश्ता जो है बचपन से तय है, मालूम हो कि बचपन से रिश्ता चला रहा है, जब जवान होंगे तब शादी हो जाएगी। इसी तरीके से अगर कोई इंसान जो है वो अपने बच्चे के सेगे भी पढ़वा देता है और शादी हो जाती है किसी लड़की से, तो एहतियात वाजिब ये है कि उसकी तलाक तभी कबूल होगी अगर वो तलाक देना चाहता है, मिसाल के तौर पर बाद में उसको अच्छा नहीं लगा, पसंद नहीं आया, शादी करा दी थी घर वालों ने, अब जब वो तलाक देना चाहता है तो बालिग होना चाहिए, अगर नाबालिग है तो उसकी तलाक सही नहीं है। तीसरी शर्त यह है कि अपने इख्तियार से तलाक दे रहा हो, यानी अपनी मर्ज़ी से तलाक दे रहा हो, ऐसा ना हो कि कोई उस पर ज़बरदस्ती कर रहा हो कि मुझे तलाक दे दो, कि वो इसको मजबूर कर रहा हो कि तलाक उस औरत को तलाक दे दो या अपनी बीवी को तलाक दे दो, किसी भी उनवान से मजबूर कर रहा हो, बहरहाल इख्तियार के साथ होनी चाहिए। अगर कोई उसको मजबूर कर रहा है, मसलन किसी ने जो है बंदूक उठाई और किसी के कान पर लगा दी, कहा या तो अपनी बीवी को तलाक दे दो वरना जो है अभी काम तुम्हारा ख़त्म कर देते हैं, ऐसी सूरत में जो है वो इंसान अगर तलाक दे भी देता है तो वो तलाक सही नहीं है, उसकी बीवी उसी की बीवी रहेगी, यानी जुदाई और तलाक वाकई नहीं हुई है। चौथी शर्त यह है कि तलाक देने का इरादा भी हो, मिसाल के तौर पर अगर कोई इंसान जो है वो ऐसे ही हंसी मजाक में जो है वो तलाक का सेगा पढ़ देता है, या गुस्से में जो है वो 3 बार तलाक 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 कह देता है, या किसी और उनवान से, लेकिन तलाक का इरादा नहीं है, तो ये सिर्फ सेगा पढ़ लेना काफ़ी नहीं है। इसके बाद जो है वो चंद शराइत हैं औरत के बारे में, ये तो मर्द के बारे में थे कि वो आकिल होना चाहिए, बालिग होना चाहिए, इख्तियार से तलाक दे और इरादे के साथ। अब यहाँ पर जो है वो औरत के सिलसिले में चंद शराइत है, जिनमें सबसे पहली शर्त यह है कि जिस औरत को तलाक दी जा रही है वो औरत जो है वो हैज़ और निफास के खून से पाक होनी चाहिए, यानी माहाना जो खून आता है औरतों को माहवारी, उस खून से और विलादत के बाद जो खून आता है इन दोनों खून से पाक होनी चाहिए, यानी खून भी तमाम हो चुका हो, बंद हो चुका हो और गुस्ल भी कर चुकी हूं। दूसरी शर्त औरत के सिलसिले में यह है कि जिस औरत को तलाक दी जा रही है ये औरत जो है आखिरी बार जो हैज़ या निफास के खून से पाक हुई है, आखिरी बार जो हैज़ या निफास के खून से पाक हुई है
उस पाक होने के बाद से उसके शोहर ने उसके साथ हम बिस्तरी ना की हो। और इसके बाद जो है वो तीसरी शर्त औरत के सिलसिले में ये है कि बीवी जो है वो दायमी होनी चाहिए, यानी इस इंसान ने उस औरत से शादी की हो, मुता ना किया हो। क्यों? इसलिए कि मुता में तलाक़ नहीं होती है, बल्कि जब मुद्दत पूरी हो जाती है तो खुद ब खुद एक दूसरे के लिए नामहरम हो जाते हैं और एक दूसरे से उनको जुदा होना पड़ता है। अब यहाँ पर जो है वो चंद मसाइल और आपके सामने बयान करने हैं, जिनमें सबसे पहला मसाला यही, जैसा कि हमने अभी भी अर्ज़ किया कि मुता अगर कोई इंसान करता है तो उसमें तलाक़ नहीं है, बल्कि जो है वो जैसे ही मुद्दत तमाम हो जाती है, यानी मुते की हमने पहले भी बयान किया था, मुता एक मौक़त शादी है, यानी जिस ऐसी शादी जिसका वक्त मुअय्यन है, एक दिन, एक महीना, 6 महीने, 1 साल, 10 साल, 20 साल, इसमें तलाक नहीं होती है। जैसे मुद्दत तमाम हुई दोनों एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे। या ये कि मर्द जो है मुद्दत को औरत के लिए माफ़ कर दे, मिसाल के तौर पर कोई इंसान किसी से मुता करता है 6 महीने के लिए या 1 साल के लिए, और उसके बाद जो है वो मुद्दत तमाम होने से पहले उससे जुदा होना चाहता है, तो वो औरत से कहे कि मैंने जो बाकी मुद्दत बची हुई है कि आप मेरे साथ रहें, मेरी जुर्जत में रहें, मैंने उस मुद्दत को आप पर माफ़ कर दिया। तो अगर ये शोहर माफ़ कर देता है तब भी जो है वो एक दूसरे से जुदा हो सकते हैं। इसी तरीके से जो है वो अगर कोई इंसान अपनी ऐसी बीवी को कि जिससे उसने मुता किया है उसकी मुद्दत को बख्श देता है, तो ऐसी सूरत में जो है जो तलाक के शराइत हैं, मसलन तलाक की एक शर्त ये है कि दो गवाह जो हैं वो उस मकाम पर हाजिर होने चाहिए जहां तलाक दी जा रही है, या जो है वो जिस औरत को तलाक दी जा रही है वो खून हैज़ और निफास वगैरह से पाक हो, ये सारी चीज़ें जो हैं उसके लिए लाजिम नहीं है। या ये शर्त जो है कि जिस औरत को तलाक दी जा रही है वो खून हैज़ से पाक हो, ये उसके लिए लाजिम नहीं है, ना ना वहाँ गवाह होने की ज़रूरत है और ना ही जो है उस औरत का खून हैज़ से पाक होने की ज़रूरत है, लाजिम नहीं है। अब यहाँ पर जो है वो गुफ्तगू ये आती है कि तलाक़ का सीगा क्या है, तो तलाक़ के सीगे के बारे में जो है वो सबसे पहले तो हम दो शराइत बयान करेंगे और उसके बाद सीगे को भी बयान किया जाएगा। देखें, अभी यहाँ पर जो हमने शराइत बयान की हैं, सबसे पहले उस मर्द की शराइत बयान की जो तलाक़ देगा, फिर उस औरत की शराइत बयान की जिसको तलाक़ दी जा रही है, और अब जो शराइत बयान करेंगे वो सीगे तलाक़ यानी तलाक़ का जो सीगा पढ़ा जाएगा उसके क्या शराइत होने चाहिए। उसके शराइत ये हैं कि सबसे पहले तो सही अरबी में सीगा पढ़ा जाए, यानी किसी और ज़बान में नहीं पढ़ा जा सकता, उर्दू, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, फ़ारसी, किसी भी ज़बान में नहीं, बल्कि अरबी ज़बान में सीगा पढ़ा जाए, और अरबी ज़बान भी जो है वो सही होनी चाहिए, यानी गलत सीगा नहीं पढ़ा जाए, सही सीगा पढ़ा जाए। एक दूसरी शर्त यह है कि जब सीगा पढ़ा जाए तो उस वक्त जो है दो मर्द आदिल, देखें यहाँ पर जो है वो गवाह जो मौजूद हों उसके शराइत हैं, यहाँ पर दो गवाह मौजूद हों, कैसे गवाह, दोनों मर्द हों, आदिल हों। आदिल यानी क्या मतलब, यानी ये कि गुनाहाने कबीरा को अंजाम ना देते हों और गुनाहाने सगीरा की तकरार ना करते हों, ऐसे दो शख्स जो है वहाँ हाजिर होने चाहिए, यानी वहाँ पर मौजूद होने चाहिए। और चौथी चीज़ ये कि वो तलाक़ के सीगों को अपने कानों से सुने, यानी ये तमाम शराइत जो हैं वो उस इंसान के हैं, उन दो गवाहों के हैं जो तलाक़ का सीगा जारी होते वक्त वहाँ पर मौजूद होने चाहिए। दोस्तों, हमारा आज का प्रोग्राम यहीं पर तमाम हो जाता है। अगले प्रोग्राम में हम आपके सामने गुफ्तगू करेंगे तलाक़ की किस्मों के बारे में और उनके बारे में मुफस्सल वजाहत आपके सामने पेश करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। اللهم املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة
وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين.